हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज आपको मैं दिखाऊंगा फ्रंट ब्रेक का जो डिस्क पैड होता है उसको कैसे चेंज करते हैं और उसके साथ जो ब्रेक फ्लूइड होता है उसको कैसे चेंज करते हैं, दोनों एक साथ कर। तो ये है मेरा FZ25। तो मैं इसी गाड़ी पे दिखाऊंगा FZ25 का फ्रंट डिस्क पैड कैसे चेंज करते हैं। और तो मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा तरीका बताऊंगा कैसे आप पुराने ब्रेक पैड जो है उसको रिप्लेस करके नया ब्रेक पैड लगाए और फ्लूइड को चेंज कर सकते हैं। तो पूरा स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए और वीडियो के एंड तक बने रहिए पूरा प्रोसेस को देखने के लिए। तो ये है मेरा नया डिस्क ब्रेक पैड, इसको मैं इंस्टॉल करूँगा। कोई भी बाइक का लगभग तरीका सेम ही होता है, हर बाइक का। बहुत ज़्यादा टफ कुछ नहीं है, बहुत इजी जॉब है। अगर आप चाहे तो घर में भी अपने कर सकते हैं। पूरा तरीका जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं एक वैल्व है ब्रेक कैलिपर के ऊपर। इस वैल्व को आपको ओपन करना होगा। पहले आप इस रबर के कैप को निकाल लीजिए। उसके बाद ऐसा एक पाइप लीजिए। पाइप मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये जो ब्रेक ऑयल होता है, अगर ये ब्रेक ऑयल आपका गाड़ी में कोई भी पार्ट्स पे गिर जाए तो यहाँ का पेंट ख़राब कर सकता है, इसलिए मैं ये पाइप को लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो वैल्व का नाट होता है इसको लूज़ करना हो, पूरा ओपन नहीं करना है, जस्ट लूज़ करना है। क्योंकि ब्रेक कैलिपर में जो प्रेशर रहता है वो प्रेशर को रिलीज़ करने के लिए मैं यहाँ पे 11 नंबर का पाना यूज़ कर रहा हूँ। हर गाड़ी में अलग अलग होता है। अब ये लूज़ हो गया। इसके बाद अब हम पुराने जो ब्रेक पैड्स है उसको निकालेंगे। तो उसको निकालने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों पिन दिया हुआ है। इस पिन को आपको बाहर निकालना है, ऐसे जस्ट इसको खींचने से बाहर आ जाएगा। ये आ गया पिन। और यहाँ पे जो बोल्ट है इसको आप निकाल लीजिए। आप देख सकते हैं जो मेरा पुराना वाला ब्रेक पैड है वो निकल चुका है और इसका कंडीशन भी आप देख सकते हैं, पूरा घिस चुका है ये वाला। मैं दोनों में डिफरेंस भी दिखाता हूँ, ये देखिए। ये पूरा घिस चुका है, ये नया वाला है। अब आपको ये जो ब्रेक कैलिपर है इसको निकालना है। तो इसको निकालने के लिए ये जो यहाँ पे तीनों बोल्ट है इसको निकालना होगा। ये कैलिपर बाहर आ गया। अब यहाँ पे देखिए ये जो पिस्टन है ये ऑटो एडजस्टेड होता है। जैसे जैसे आपका ब्रेक पैड में ब्रेकिंग मटेरियल ख़त्म होता जाता है ये पिस्टन उतना ही बाहर आता रहता है।
तो आपको क्या करना है, इस पिस्टन को अंदर के तरफ पुश करना है, क्योंकि जो नया ब्रेक पैड है उसका थिकनेस बहुत ही मोटा है, इसलिए इसको एडजस्ट करने के लिए हम लोग इस पिस्टन को पुश करेंगे अंदर की तरफ। मैं यहाँ पे एक रेंच का इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप भी कर सकते हैं। ऐसे पुश करने से ये पिस्टन अंदर की तरफ चला जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा लेवल हो गया है ये जो पिस्टन है इसके साथ। अब हमें नया ब्रेक पैड जो है उसको इंस्टॉल करने के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो नया ब्रेक पैड डालने के से पहले मैं थोड़ा सा क्लीन कर लेता हूँ। इसको क्लीन करने के लिए आप पेट्रोल का यूज़ कर सकते हैं या डीजल का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डीजल का यूज़ कर रहा हूँ इसको क्लीन करने के लिए। ये मैं क्लीन कर लिया हूँ। अब हमें इसमें नया ब्रेक पैड को डालना है। सो अब मैं नया ब्रेक पैड को इंस्टॉल करूँगा। सबसे पहले इसको ऐसे बिठाना है, और जो पिन था उसको यहाँ से आपको पिन के अंदर से निकाल देना है, और जो दूसरा ब्रेक पैड है इसको ऐसे बिठा के इसके अंदर से ऐसे पिन को पुश कर देना है। इसके बाद आप थोड़ा सा गैप क्रिएट कर लीजिए स्क्रू ड्राइवर से। देखिए इसमें से आपका डिस्क जो है आसानी से निकल जाएगा। ये बैठ गया। स्क्रू को अब लगा दीजिए। ये हमारा कैलिपर फिट हो गया। अब आपको ये जो वैल्व का नट हमने लूज़ किया था इसको टाइट कर देना है। इसके बाद हम जो ब्रेक फ्लूइड है उसको चेंज करेंगे। चेंज करने के लिए यहाँ पे जो ब्रेक का रिजर्वायर है इसको आपको एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेना है। आप देख सकते हैं हमने ये जो कैप होता है इसको खोल लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑयल का लेवल बहुत ही कम है। तो सबसे पहले जो पुराना ऑयल है उसको आप निकाल लीजिए। मैं यहाँ पे एक कॉटन क्लॉथ का यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग चाहे तो ड्रॉपर का भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो फ्लूइड का कंटेनर है इसको अच्छे से एक कॉटन क्लॉथ के ज़रिए पूरा क्लीन कर दिया है। इसके बाद हम इसमें नया ऑयल जो है जो ब्रेक फ्लूइड है उसको इसमें डालेंगे। तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा यामाल्यूब का जो .4 ब्रेक फ्लूइड है उसका। इसका प्राइस आपको लगभग 150 रुपया के आसपास होगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूँगा। सो लेट्स पुट द ऑयल इनसाइड। अब ऑयल डालने के बाद लीवर को 2-3 बार आपको दबाना है।
ताकि ये जो नया ऑयल है ये इस वायर से जाके, ये वाला वायर से जाके यहाँ से निकल जाए। उसको निकालने के लिए हमें इसको लूज़ करना पड़ेगा। इसके बाद हम इसको थोड़ा सा लूज़ करेंगे। इसको लूज़ करने से ही आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पुराना ऑयल ये निकल जाएगा। और ये तरीका आपको तब तक करना है जब तक पूरा जो पुराना ऑयल जो है वो जब तक पूरा नहीं निकल जाता, जब तक इस पाइप से नया ऑयल निकलना नहीं शुरू होता, तब तक आपको इस प्रोसेस को दोहराना होगा। फिर मैं इसको टाइट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए ऑयल का जो लेवल है फिर से घट गया है। इसका मतलब है ऑयल यहाँ से होकर यहाँ से गुज़र रहा है। तो आपको इस प्रोसेस को दोहराना होगा तब तक जब तक इस पाइप से नया वाला ऑयल जो है वो निकल नहीं जाता। सो फिर से मैं यहाँ पे ऑयल डालूँगा और फिर से मैं इसको थोड़ा सा लूज़ करूँगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो नया ऑयल है वो निकलना चालू हो गया। जो ओल्ड ऑयल था वो उसका रंग पूरा काला पड़ गया था और ये जो आप देख रहे हैं इसका पूरा नया जैसा है। तो अब मैं इस वाल्व को टाइट कर दूंगा। उसके बाद इस पाइप को भी निकाल लूँगा और ये जो वाल्व का जो कैप होता है रबर का, इसको भी मैं लगा रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए ऑयल लेवल थोड़ा सा और घट गया है। सो मैं थोड़ा सा और ऑयल डालूँगा और फिर से ब्रेक लीवर को पुश करूँगा ताकि ब्रेक कैलिपर में जो प्रेशर हमने रिलीज़ किया था वो दोबारा से क्रिएट हो जाए और ब्रेकिंग अच्छे से हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले ये स्पॉन्जीनेस था, अब हट गया है, अब इतना तक ही आ रहा है। अब हम इसको लगा देंगे। सो मैंने इसको लगा दिया। आप देख सकते हैं ब्रेकिंग बहुत ही अच्छा काम कर रहा है अब। सो गाइस, ऐसे ही आप अपने घर में भी अपने बाइक का जो डिस्क पैड होता है वो खुद से चेंज कर सकते हैं और आपका जो ब्रेक फ्लूइड है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और वीडियो को लाइक कीजिए।